ગાલ પોલીસ પથકની હદમાં રવિવારે બનેલી દુખદ ઘટનાને લઈ જમિયત ઉલ્લામા હિન્દ દ્વારા સુરત પોલીસ કમિશનર પહોંચી રજૂઆત કરાઈ હતી સુરતના બજાર ખાતે ગણપતિ પંડાલ પાસે બાળકો દ્વારા કરાયેલી પથ્થરમારની ઘટના બાદ પોલીસ ચોકી લોકટોળું ભેગું થયું હતું અને ત્યારબાદ કાકરી ચાળો થતા પથ્થરમારો અને વાહનોમાં તોડફોડ આગજનની બનાવ બન્યા હતા તો ઘટનામાં પોલીસ 28 જલા આરોપીની ધરપકડ કરી કોર્ટમાં રજૂ કર્યા છે ત્યારે ધાર્મિક લાગણી દુભાવા જેવી ઘટનાઓને આરોપીઓને સખતમાં સખત સજા થાય જો કે નિર્દોષ લોકો સામે પોલીસ દ્વારા કરાઈ રહેલી કામગીરી ન કરવા અને ખરેખર જ આરોપીઓ તેઓ સામે કાર્યવાહી કરવાની માંગ સાથે જમીયત ઉલ્લામે હિંદ દ્વારા સુરત પોલીસ કમિશનરને મડી રજુઆત કરાઈ હતી તો આ સમયે माजी કોર્પોરેટર અસલમサイકલવાડા સહિત મુસ્લિમ આગેવાનો જોડાયા હતા ઘટના રજિયા કો 93 બજે છોટા સે બનાવો બાળકો કાપસ મે ઝઘડા હુવા ઉસમે લોકો મે આપસ મે પથ્થર મારા તો પથ્થર ગલપતિ કે પિંડાલ કો લગા ઉસમે ઉસ બચ્ચે કો રિષ્ઠા મે બિઠા દિયા અને પ્રીપ્રાલીંગ કે તર પર ઉસ ઘટના કો બડા કિયા ગયા બચ્ચે કો પકડ ભી લીયા કું બચ્ચી સામીયે હે ઉનકો મારતે મારતે લે લે ગય પોલીસ સ્ટેશન માનના વહી રફસા દફોહી આતા बच्चों को उसकी सजा उसके अतबार तो से मिलनी चाहिए फिर इस मामले को बड़ा करना उसका मैसेज वायरल करना और तो थोड़ी ही में हजारों का टोला जमा हो जाना अंदर हमारे महले के कोई हमारे हिंदू भाई नहीं थे ये बाहर से आए हुए थे तो को भी मैसेज वायरल करने वाले कौन तो कौमी शरूफ में कौमी दंगा खड़ा करने का ये प्लानिंग बनाने वाला कौन इसके पीछे क्या मकसद है कौन सा लाभ खाटना चाहते हैं क्या उसके लिए कोई चोटी में को लाभ हिंदू मुस्लिम का लेना चाहते हैं कुछ सेवा करनी पी पा रही है बीजेपी किसी को बताना चाहती है कि हम इस तरह हिंदू मुस्लिम करके हम वोट ले लेवे तो क्या इसका मकसद है तो ये यह मकसद यही अंदर छुपा हुआ था कि को दोनों को पत्थर मारा पहले पत्थर मारा गैर मुस्लिम की तरफ से शुरुआत में थे हजारों का मजमा था उनके ताकत थी पुलिस साथ में थी तो खूबसूरत में दूसरा पत्थर जवाब में हुआ तो दोनों के पत्थर मारा तो जितने में को पत्थर मारे हुए ताकत जितने राइट हुए तो दोनों तरफ के पच्चीस पच्चीस आदमी को पकड़ा गया है ताकि दोनों की हिम्मत टूटे और पुलिस का डर हो और खौफ बैठे लेकिन एक ही तरफ से तमाम लोगों को पकड़ा गया है हमने एविडेंस पेश किए जिसमें हमारे जो गैर मुस्लिम भाई पत्थर मारा कर रहे हैं उनके लिबास से से उनकी साल से, उनके हाथ पे राखड़ी बंद पता चल रहा है कि कौन पत्थर मारा कर रहा है हमारी गाड़ियां जला गई रिक्शा के कांत तोड़े गए तो ये सब एक भी गैर मुस्लिम है नॉन मुस्लिम भाई की गाड़ी जलाई हो उनका कोई नुकसान किया तो प्रूफ करे वो तो हम प्रूफ करने सब हमारा ही नुकसान हुआ और पकड़ा भी हमारे लोगों को एक तरफ की कार्रवाई हो रही है बहुत गलत मैसेज जा रहा है इससे आइंदा और दंगे बढ़ने का अंदेशा है हम चाहे सुरम शांति बनी रहे तो दोनों तरफ जो भी मुजरिम हो एविडेंस के आधार पर शंका के आधार पर नहीं कि यहाँ से पत्थर आया नहीं। ये लोग कहते हैं कि यहाँ से मारा नहीं एविडेंस के तौर पर जो कार्यवाही हो वो तो मुजरिम को सजा होनी चाहिए बेगुनाह को छोड़ना चाहिए ये बात रजू करने के हम आए थे और हमें आवेदन पत्र भी दिया है और एविडेंस के तौर पर हमें पेश की है तर तो जिस तरह से कार्रवाई हुई क्या लगता है आपको कार्रवाई ऐसा लगता है कि एक ही तरफ कार्रवाई हुई है इंसाफ हमको मिला नहीं है और रातों रात खाली एक बड़ी ही बात कर दी ये सूरज उठने से पहले हम पत्थरबाजों को पकड़ लेंगे तो पुलिस ने अमल करने के लिए सूरज पड़ेगा हमारे अंदर से अंदर तो वहां, तो वहां भी उस्तादों तो को उठा के ले जाने लगे तो बताए तुम तो मौलाना जाना है तो कुछ करते ही कुछ छोड़ दो ये दाढ़ी वाले बुजुर्ग हकीम साहब है और इनकी पास साल की उम्र है उसको पकड़ के ले जाने लगे साहब बुलाते तुम आओ तो उसको बताइए बुजुर्ग इनको छोड़ दिया मेरे मेरा जुर्म किया है तब उनको छोड़ा है अंदर आगे भी पकड़ रहे थे पता है पकड़ने अंधा धुनी बिल्कुल बन के जिसको आया उसको दरवाजा तोड़ पकड़ा है उनमें पुलिस का लिबास है प्लेट लगी हुई है प्लेट हमको इस की पुलिस भी है कि नहीं कोई तो किसी को किसी, किसी तंजीम आदमी है ये तो सब बातें